हेलो दोस्तों, मोबाइल टेक बॉबी के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मेरे पास Redmi Note 10 आया हुआ है। कस्टमर का कहना है अपडेट के बाद डेड हुआ है। स्मार्ट USB चार्जर पे जब मैंने चेक किया सिर्फ रीडिंग 2 पे रुक रहा है। DCPS का रीडिंग जब मैंने चेक किया 240 पे स्टक हो रहा है। इसका आज हम CPU रिवॉल्व करेंगे। चलिए पूरा प्रोसेस देखते हैं और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मुझको सपोर्ट कीजिए। थैंक यू।